हाय गाइस, मैंने सोचा आज फ्रीज़ डिफ्रोस्ट करूं, बट लुक एट दिस, इतना सारा बर्फ़। ओ माय गॉड गाइस, लिसन, एवरी वीकडे मुझे डिफ्रोस्ट करना चाहिए। मुझे थोड़ा ज़्यादा टाइम हो गया था तो ऐसा हो गया। बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई सारी बर्फ़ निकालने में, बहुत ज़्यादा परेशानी आई। 4 घंटे लगे पूरे। और बहुत सारे बच्चे आइस के लड्डू बनाते हैं, जो गोला बनाते हैं, जो बर्फ़ का गोला खाते हैं वो बनाते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूँ, ये जो है ना, ये पॉइजनस गैस है, ठीक है। तो कभी भी इस गैस का बना हुआ गोला या इस बर्फ़ से कुछ भी नहीं बनाना। इसको क्या करना है, आपको फेंक देना है। इट्स वेरी अनहेल्दी, ठीक है। तो इसका कभी भी यूज़ मत करना। ओके गाइज, बाइज एंड फॉलो फॉर मोर कंटेंट। एंड प्लीज़ ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, इट इज़ इसेंशियल ना।